नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर ज्योति और आपका इस YouTube चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो का टॉपिक है हीमोप्टाइसिस। हीमोप्टाइसिस यानी कि आपके बलगम में जो खून आता है, तो वो खून जो आता है वो क्यों आता है, इसके क्या क्या कारण है और इसके लिए कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन मैं इस वीडियो में बताने वाली हूँ। इसलिए आप अंत तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए। और आपने अभी तक मेरे इस YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए और लाइक कीजिए, मेरे इस वीडियो को शेयर कीजिए। अब हम बात करेंगे कि ये जो बलगम है, इसमें खून आना मतलब क्या होता है। कि बलगम में खून आना ये एक समस्या है जिसमें खांसी के दौरान निकलने वाला जो बलगम होता है उसके साथ खून आता है, तो इसको हम हीमोप्टाइसिस भी बोलते हैं। ये जो मेडिकल कंडीशंस है इसको हम हीमोप्टाइसिस बोलते हैं। आमतौर पर ये खून श्वसन तंत्र से ही आता है। इसके अलावा ये नाक, मुंह, गला उससे भी आ सकता है, या फिर ब्रोंकियल ट्यूब्स यानी कि जो फेफड़ों में हवा पहुंचाने वाली जो ट्यूब है वहां से भी आ सकता है। कई कारणों में ये जो खून है वो फेफड़ों से भी आ सकता है। जब खून फेफड़ों से आता है, लंग से आता है, तो ये थोड़ी गंभीर समस्या हो सकती है। संक्रमण या फिर कैंसर की वजह से भी आपके बलगम में खून आ सकता है। ये जो परेशानियां ये किसी तौर पर गंभीर भी हो सकती है, तो उस वक्त आपको तुरंत डॉक्टर को दिखाना चाहिए और उस वक्त आपकी जो भी बलगम की जांच है वो करनी चाहिए, थूक की जो जांच है वो करनी चाहिए। इसके अलावा कुछ ब्लड टेस्ट भी होते हैं या फिर चेस्ट का एक्सरे हो जाता है, तो उसके वजह से आपको डायग्नोसिस हो जाता है कि आपको ये जो खून है, ये जो हीमोप्टाइसिस है वो क्यों हो रहा है। अब हम बात करेंगे कि ये जो बलगम है इसमें से खून जो आता है तो इसके क्या क्या लक्षण होते हैं। तो अब हम बात करेंगे कि बलगम से जो खून आता है इसके क्या क्या लक्षण होते हैं। तो मुंह से हल्के रंग का जो लाल रंग का जो खून है वो आ जाता है, या फिर बलगम में या फिर थूक में वो खून जो है वो आ जाता है, तो उसको हम हीमोप्टाइसिस कहते हैं। तो इसके बहुत सारे लक्षण हो सकते हैं, जैसे कि आपको खांसी बार बार आती है या फिर बुखार आपको बार बार होता रहता है। संक्रमण का ये एक सिम्टम्स हम बोल सकते हैं। इसके साथ आपके सीने में यानी कि आपके चेस्ट में दर्द रहता है, आपको डिस्निया, ब्रेथलेसनेस यानी कि आपकी सांस फूलने लगती है, वजन आपका घटने लगता है, आपका जो वेट है वो अपने आप कम होता जाता है। तो ऐसी बहुत सारी लक्षणें हीमोप्टाइसिस में दिखाई देती है। जो सिम्टम्स है वो और ज्यादा बढ़ जाते हैं, जैसे कि अगर आप छाती पर गिर जाते हो और उसकी वजह से आपको चोट लग जाती है, तो उसके बाद आपके खांसी से खून आने लगता है, या फिर ये जो खून की उसकी मात्रा जो है वो बढ़ जाती है। एक चम्मच से अधिक मात्रा में खून आने लगता है। बलगम के साथ साथ आपके पेशाब में या फिर आपके मल में खून आने लगता है। यदि आपके छाती में बहुत ज्यादा दर्द महसूस होता है, चक्कर आते हो या फिर बुखार महसूस होता है, आपको चक्कर बहुत ज्यादा आती है, सांस फूलने लगती है, तो उस वक्त ये जो हीमोप्टाइसिस है ये मेडिकल इमरजेंसीज भी हो सकती है। अब हम बात करेंगे कि ये जो बलगम में खून आता है तो इसके क्या क्या कारण हो सकते हैं। तो पहला जो कारण है वो बहुत कॉमन होता है, वो है टीबी यानी कि ट्यूबरक्यूलोसिस। इसको हम क्षय रोग भी बोलते हैं। तो टीबी की वजह से बलगम में खून आना ये बहुत ही कॉमन बीमारी है। इसके साथ आपके फेफड़ों में अगर बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो चुका है तो ये भी बहुत मुख्य कारण है आपके बलगम में खून आना। ऐसी बहुत सारी संभावित कारण हैं, जैसे कि लंग कैंसर हो चुका है तो उसके वजह से भी आपके फेफड़ों से बलगम में खून आ सकता है। परजीवी संक्रमण यानी कि बैक्टीरिया या फिर वायरल इन्फेक्शन, ये संक्रमण होने की वजह से अगर ये संक्रमण बढ़ जाता है तो आगे चलकर ये निमोनिया में कन्वर्ट हो जाता है, आपके फेफड़ों में निमोनिया हो जाता है, तो उसके वजह से भी आपको बलगम में खून आना ये बहुत सारी बीमारियां देखने को मिलती है। इसके साथ आपको पल्मोनरी एम्बोलिज्म की तकलीफ हो जाती है, तो उसकी वजह से भी पल्मोनरी एम्बोलिज्म यानी कि आपके फेफड़ों में खून का थक्का बन जाता है, प्लेटलेट एग्रीगेशन हो जाता है, तो उस वक्त आपको ब्रेथलेसनेस बहुत ज्यादा महसूस होता है, छाती में बहुत ज्यादा दर्द होता है। तो पल्मोनरी एम्बोलिज्म ऐसी एक कंडीशन है जिधर हीमोप्टाइसिस होने के चांसेस रहते हैं। या फिर खून पतला करने की जो दवाइयां चालू रहती है, जैसे कि आपको डीवीटी यानी कि डीप वेनस थ्रोम्बोसिस है, या फिर स्ट्रोक यानी कि आपके ब्रेन में जो खून की गठिया बन जाती है, तो उसके लिए डॉक्टर्स खून पतला करने की जो दवा है वो चालू कर देते हैं, तो उसके वजह से भी हीमोप्टाइसिस होने की जो चांसेस है वो बढ़ जाते हैं। या फिर पल्मोनरी एडिमा यानी कि आपके जो
फेफड़े है उसमें कुछ द्रव जमा होने लगते हैं, तो उसके वजह से आपका जो फेफड़ों का आकार है वो बढ़ जाता है, उधर सूजन आ जाती है। तो ऐसी कंडीशन में भी ये हिमोप्टाइसिस होने की चांसेस जो है वो रहते हैं। जैसे ही कुछ सूजन संबंधी भी परेशानियां रहती है दीर्घकालीन, तो उसके वजह से भी हिमोप्टाइसिस होने की संभावना रहती है। जैसे आप कुछ ड्रग्स लेते हैं, जैसे कि कोकेन लेना या फिर सिगरेट पीना, उसके वजह से भी आपके फेफड़ों का जो टिश्यूज है उसको इंजुरी हो जाती है और उसके वजह से आपको हिमोप्टाइसिस की तकलीफें होती रहती है। या अगर आपको किसी वजह से चोट लग जाती है, आप गिर जाते हो, या फिर आपके रिब्स जो है, रिब केज जो है वो फ्रैक्चर होते हैं, तो उसके वजह से भी हिमोप्टाइसिस होने के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। सिस्टिक फाइब्रोसिस या फिर सीओपीडी यानी कि क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिसीज अगर आपको हो जाता है, तो उसके वजह से भी आपको जो हिमोप्टाइसिस के जो चांसेस है वो बढ़ जाते हैं। तो ये सारे जो लक्षण मैंने बताए इस वीडियो में, कारण जो बताए हिमोप्टाइसिस के, तो अब हम बात करेंगे कि ये हिमोप्टाइसिस जो बीमारी है इसके लिए कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन है जो आप लगातार यूज करेंगे तो आपकी जो भी हिमोप्टाइसिस की जो परेशानियां हैं, चाहे एक्यूट हो या फिर क्रॉनिक हो, तो उससे छुटकारा पाने में आपको मदद मिलेगी। पहली जो दवा है आप हिमोप्टाइसिस के लिए यूज कर सकते हैं वो है एक्यूनाइट। एक्यूनाइट एक ऐसी मेडिसिन है, अगर आपको इंटरनल हिमरेजेस यानी कि कोई भी ऑर्गन्स हो या फिर टिश्यू हो तो उधर हिमरेजेस होते हैं, तो उस वक्त ये एक्यूनाइट मेडिसिन यूज की जाती है। इसके साथ उसके माइंड में फियर ऑफ डेथ यानी कि मरने का भय बहुत ज्यादा रहता है, और इसके साथ डिसीज का जो भय है यानी कि मुझे कुछ डिसीज हो जाएगा, तो ऐसा भी भय उसके मन में बहुत ज्यादा है, तो उस वक्त ये एक्यूनाइट मेडिसिन यूज की जाती है। इसके साथ इसके जो हिमरेजेस यानी कि रक्तस्राव जो रहता है वो बहुत ज्यादा एक्टिव रहता है, और वो ब्लड जो है वो ब्राइट रेड ब्लड रहता है। नेक्स्ट जो मेडिसिन है आप हिमोप्टाइसिस के लिए यूज कर सकते हैं वो है अकाल्फा इंडिका। ये जो मेडिसिन है, अगर आपको हार्ड बहुत ज्यादा कठिन कफ है, बहुत ज्यादा ड्राई कफ है, उसके साथ आपको जो भी थूकी आती है, बलगम आता है, वो ब्लडी रहता है, रेड कलर का रहता है, तो उस वक्त ये अकाल्फा इंडिका मेडिसिन यूज करते हैं। तो वो जो ब्लड यानी कि बलगम में जो खून आता है वो ब्राइट रेड कलर का रहता है। जब मॉर्निंग में आपको कफ यानी कि खांसी की तकलीफ रहती है तो ये खून का कलर जो है वो ब्राइट रेड रहता है। जब इवनिंग में आपको खांसी की तकलीफ रहती है तो ये जो ब्लड है, ये जो खून है वो डार्क क्लॉटेड रहता है। तो ऐसी अगर वेरिएशन है आपके खून के कलर में, तो उस वक्त ये अकाल्फा इंडिका मेडिसिन बहुत अच्छी तरह से यूज होती है। इसके साथ आपके चेस्ट में बहुत ज्यादा दर्द रहता है, और जैसे ही आपका कफ या फिर जो कंडीशन है हिमोप्टाइसिस की वो बढ़ जाती है, तो आप लीन थीन पतले दुबले हो जाते हो, और नाइट के वक्त बहुत आपको स्वेटिंग यानी कि पर्सपिरेशन, पसीना बहुत ज्यादा महसूस होता है, और आपको बुखार भी शाम के वक्त आता है। तो ऐसी अगर सिम्टम्स है तो ये जो अकाल्फा इंडिका मेडिसिन है ये उस वक्त हम यूज करते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आप हिमोप्टाइसिस में यूज कर सकते हैं वो है कैक्टस ग्लैंडिफ्लोरस। कैक्टस ग्लैंडिफ्लोरस एक ऐसी दवा है, आपको कार्डियक डिसीजेस यानी कि हृदय संबंधी जो रोग है इसके साथ आपको हिमोप्टाइसिस की तकलीफ है, बलगम में खून आने की तकलीफ है, तो उस वक्त ये दवा आप यूज कर सकते हैं। जैसे ही आपके फेफड़ों में कंस्ट्रिक्टेड पेन आपको महसूस होता है तो ये जो मेडिसिन है ये बहुत अच्छी तरह से यूज होती है आपका जो भी हिमोप्टाइसिस है उसकी तकलीफों को दूर करने के लिए। नेक्स्ट जो मेडिसिन हम यूज कर सकते हैं हिमोप्टाइसिस में वो है अर्निका मोंटाना। ये जो अर्निका मोंटाना मेडिसिन है, अगर आपको किसी वजह से आपके लंग्स को या फिर फेफड़ों को चोट लग जाती है और उसके कारण आपको हिमरेजेस हो जाते हैं, बलगम में खून आ जाता है, तो उसके लिए ये मेडिसिन यूज की जाती है। जैसे ही ये मेडिसिन इंटरनल टिश्यू जो है उधर ब्लीडिंग पैदा कर देती है, या फिर इंटरनल ऑर्गन्स जो है उधर भी खून जो है वो जमा हो जाता है और उसको हिमोप्टाइसिस में कन्वर्ट कर सकते हैं। इसके साथ अगर आपको खांसी बहुत ज्यादा है और खांसी की वजह से आपको रेटिनल हिमरेजेस यानी कि आपकी आंखों में हिमरेजेस हो जाते हैं, खून आ जाता है, तो उसके लिए भी ये मेडिसिन हम यूज कर सकते हैं। नेक्स्ट जो मेडिसिन आप यूज कर सकते हैं हिमोप्टाइसिस के लिए, बलगम में खून आने के लिए, वो है हिमेमलिस। अगर आपको कफ जैसे ही आपको खांसी आती है तो आपके मुंह में जो ब्लड की टेस्ट है वो आ जाती है, और विदाउट एनी एफर्ट आपको कफ जो है वो चालू हो जाता है,
इजीली आपको कफिंग हो जाती है और उसके साथ ब्लड की टेस्ट आपके मुंह में आ जाती है, तो हीमोमिलिस मेडिसिन उधर यूज की जाती है। नेक्स्ट जो मेडिसिन आप यूज कर सकते हैं हीमोप्टाइसिस के लिए वो है इपिकैक्विना। इपिकैक्विना एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन है। ये एंटी हिमरेजिक मेडिसिन है, यानी कि कहीं भी हिमरेजेस हो जाते हैं तो इपिकैक्विना मेडिसिन यूज की जाती है। जैसे ही आपको अगर अर्ली स्टेज ऑफ निमोनिया है, निमोनिया एक कारण है हीमोप्टाइसिस होने का, या फिर दमा है, तो ऐसी कंडीशन में अगर आपको हीमोप्टाइसिस होते हैं तो इपिकैक्विना मेडिसिन बहुत अच्छी तरह से उधर निमोनिया या फिर अस्थमा को ठीक करती है और आपकी जो भी हीमोप्टाइसिस यानी कि बलगम में खून आने की जो परेशानियां हैं उसको रोकने में मदद करती है। इसके साथ अगर आपको ब्राइट रेड ब्लड रहता है, यानी कि खून का जो कलर है वो बहुत ब्राइट रेड रहता है, तो उस वक्त इपिकैक्विना मेडिसिन यूज की जाती है। तो ये सारी जो होम्योपैथिक दवाइयां मैंने इस वीडियो में बताई है, तो आपके सिम्टम्स के अकॉर्डिंग आपको ये मेडिसिन लेनी है। ये सारी मेडिसिन आपको 30 पोटेंसी में यूज करनी है और सुबह और शाम दिन में 2 बार लेनी है। सीधा इसके 2 बूंद आपको आपकी जीभ पर डालने हैं। तो ये मेडिसिन आप लगातार यूज करते हो तो आपकी जो भी हीमोप्टाइसिस की कंडीशंस है वो दूर हो जाती है। तो ये सारी होम्योपैथिक मेडिसिन आप हीमोप्टाइसिस में यूज कर सकते हैं और आपकी जो भी बलगम में खून आने की या फिर आपके थूकी में खून आने की जो भी परेशानियां हैं वो दूर हो सकती है। आज की वीडियो में बस इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो मेरे इस YouTube चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और ये वीडियो शेयर कीजिए, मुझे लाइक कीजिए, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। थैंक यू। चैनल सब्सक्राइब करने के लिए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन प्रेस करें।